घना जंगल था जहां एक क्रूर शेर रहता था। वह रोज जंगल के जानवरों का शिकार करता और डर फैलाता। एक दिन सभी जानवरों ने मिलकर सोचा कि शेर को रोकना होगा। एक छोटा खरगोश योजना बनाकर शेर के पास गया। उसने शेर से कहा, महाराज, एक और शेर आपके जंगल में आ गया है और खुद को राजा कहता है। शेर गुस्से में बोला, कहाँ है वह? खरगोश उसे एक कुएं के पास ले गया और शेर को उसमें झांकने को कहा। जैसे ही शेर ने झांका, उसे अपनी ही परछाई दिखी। गुस्से में वह कुएं में कूद पड़ा और डूब गया। सारा जंगल खुशी से झूम उठा और छोटा खरगोश हीरो बन गया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें।